हेलो दोस्तों, आज हम टाटा ये नेक्सॉन में बम्पर रिपेयरिंग करने जा रहे हैं। जैसे कि हम आपको दिखा रहे हैं दोस्तों, फाइबर रिपेयरिंग भी रिपेयर किया जा सकता है। दोस्तों ये बम्पर काफ़ी ज़्यादा डैमेज हो चुका है, जिसे हम रिपेयर करेंगे जैसा कि आप देख रहे हैं दोस्तों। और इसका एक क्लैडिंग भी इसमें न्यू डालेंगे। तो इस बम्पर को हम लोग रिपेयर करते हैं दोस्तों।